दोस्तों, ये लड़का बाइक की टंकी में ड्रिल मशीन से छेद कर देता है और फिर मशीन को साइड में रख देता है। तब ये आदमी आकर कहता है, भाई मेरे पैसे क्यों नहीं दे रहा है? तब ये लड़का कहता है, भाई साहब कल मैं आपको पैसे देने आ रहा था लेकिन रास्ते में गिर गया, ये देखो मेरी बाइक की क्या हालत हो गई है। तो ये आदमी कहता है, वो सब छोड़, मेरे पैसे कब देगा? तब ये लड़का कहता है, साहब कितने पैसे देने हैं आपको? तो ये आदमी कहता है 50,000। तब ये लड़का कहता है, मान लो 25,000 मैंने आपको कल दे दिए और 20,000 समझो अभी दे देता हूँ, फिर बाकी कितने बचे? तब आदमी कहता है 5,000। फिर ये लड़का आदमी से 10,000 मांगता है, तो ये आदमी इसे 10,000 दे देता है। तब ये लड़का 5,000 वापस देकर कहता है, अब हमारा हिसाब क्लियर है। फिर ये लड़का चला जाता है। तब ये लड़का आदमी से कहता है, वो तुम्हें पागल बना गया। इधर ये लड़का बिरयानी वाले के पास आकर उसे 50 का नोट देकर कहता है, जब मैं तुम्हें पैसे की बोलूं तब मुझे दे देना। तभी वहाँ ये आदमी आता है और कहता है, मेरे पैसे दे। तो ये लड़का कहता है, मैं बिरयानी वाले को बोलता हूँ, वो आपको पैसे देगा। तब आदमी कहता है, पहले उसको मेरे सामने बोल फिर जाना। तब ये लड़का कहता है, भाई मैंने जो 50 दिए हैं वो इन भाई